सो अभी हम आए हैं मानसी के घर पे। वहाँ से फ्री हो गए थे, फटाफट घर गए, पंकित ने चेंज किया, हमने बच्चों का दूध लिया और अब हम आ गए मानसी के घर। तो आज पूरा दिन हमारा बाहर ही स्पेंड हुआ है। तो आप मेरे पीछे देख रहे हो, ये ट्रेलर, ये वही ट्रेलर है जो हमने आपको पिछले ब्लॉग में दिखाया था। Look at that! Look, who's this monkey? This one? I don't know whose water bottle was that. It was in my car. It's yours? Yeah. Or sister's water bottle? Sister's water bottle. Uh-oh. I was thinking maybe this is Q's water bottle. Q! Huggy to big auntie. Come on. Give me a hug. What? You don't want to give me a hug? Hello. And we are back to Mansi. और वो देखो, एक और छोटी सी डॉल आई है और वो रहा गाइस मनु। तो मेरे व्यूअर्स मनु से मिलना चाह रहे थे क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने ट्रेलर को प्रमोट किया है, इंस्टाग्राम पेज भी ऐड करा मनु का और मानसी के लिए ऐसे, तो इसलिए मैं बता रही थी उनको कि ये मनु है जिसका ट्रेलर है। तो गाइस उसको कांटेक्ट करना फॉर एनी बुकिंग्स। मनु लाइट में आ जाओ। मनु कुछ कहना चाहेंगे आप? नहीं कुछ नहीं, आप सब बोल देती है काफी है। नहीं, अपनी ट्रेलर की बुकिंग के लिए गाइस ये रहा वो ट्रेलर जो आपको मैंने दिखाया था पिछली वीडियो में। तो वो इसका है, बहुत कंफर्टेबल है इफ यू थिंकिंग ऑफ कैंपिंग एंड स्पेशली विद किड्स, इट्स रियली गुड। और कोई भी आपको बुकिंग करवानी हो स्पेशली इन ओंटारियो और वाटरलू रीजन, GTA, एनीवेयर, सो डू कांटेक्ट देम एंड वी डिलीवर आल्सो। सो और साथ में बेबी भी आपको मिलने के लिए आया सकती है कभी बीच में। तो मानसी के घर बैठे हैं और आप लोग देख सकते हो टाइम ऑलरेडी 7, 7:30 से ऊपर हो चुका है। जेन का सोने का टाइम है और ये अभी तक सोया नहीं है लगता। किसी और के घर में आके मैं एक्सपेक्ट करती हूँ शायद ये फिर भी टाइम नहीं सो जाएगा। मैंने बहुत कोशिश करी है इसको सुलाने की पर ये टस से मस नहीं होता। क्यों सोना नहीं है? नीनी नहीं आई? टेल मी टेल माय व्यूअर्स, नीनी क्यों नहीं आई है? नीनी नहीं आई है, इसको नीनी बिल्कुल नहीं आती है। बाहर आके इसको मस्ती करनी है, खेली करनी है इसको। ओह, मुझे लगी थी गाइस बहुत तेज की भूख, तो अब हम खा रहे हैं यहाँ पे वड़ा पाव। So now we are outside। ये इनका पीछे बैकयार्ड में डेक है। एक्चुअली मुझे इनके घर का डेक बहुत अच्छा लगता है। If you see, it's so big। और आज हमने वहां पे सेटअप किया हुआ है बॉनफायर का। तो अभी सब पीछे पीछे आ रहे हैं बिकॉज स्नैक्स रेडी हो रहे हैं। हम लोग वो लेके फिर आज यहाँ बैठेंगे और आज थोड़ा चैट सेशन होएगा हम लोगों का। बिकॉज इट्स बीन लॉन्ग, क्योंकि काफी टाइम से हम भी बिजी हैं, बाकी सब भी बिजी हैं। सो गाइज अभी हमारी जो आपको मैं बताती हूँ काफी ब्लॉग्स में कॉल फ्रेंड है साक्षी, वो आ गई है। सो आई विल जस्ट शो यू। क्यों ओपन द डोर? Is it open now? Dun, dun, dun. Hi, Tati. Hi, Evu. Hi, Neil. Hi, Vaibhav. Look at our takla. Aww, cutie pie. So these are our friends, guys. जो मैंने आपको पिछले ब्लॉग में बताया था, साक्षी, वैभव, नील और ये रहा ईवू। तो ये लोग बहुत ऑक्यूपाइड थे इसलिए काफी टाइम से आपको मेरे ब्लॉग में दिख नहीं रहे होंगे। तो इसीलिए आज हम सब लोग यहाँ बैठेंगे और कुछ बातें करेंगे, क्योंकि मानसी से तो मैं फिर भी थोड़ा टाइम पे अभी मिली हूँ पीछे, साक्षी से मैं बहुत टाइम बाद मिल रही हूँ, वैभव, मनु। तो आज फाइनली हम सब बैठेंगे और कुछ बातें करेंगे एंड देन फिर टाइमली मैं घर भी जाऊंगी, क्योंकि नील अभी मम्मी डैडी के पास है घर पे। जेन को मैं अपने साथ लाई थी, हालांकि जेन भी सो गया है फाइनली और नील घर पे सो चुका है। तो थोड़ी देर बैठ के यहाँ पे स्नैक्स वगैरह खाएंगे, बातें करेंगे एंड देन आई रश टू माई हाउस। गाइस अभी ये न्यू हाउस बिल्ट हो गया है। ऐसी कंस्ट्रक्शन मेरे को लगता है लाइफ में सबके पास होनी चाहिए। अपने घर से बोर हो गए, जब बन करा कंस्ट्रक्शन चेंज कर दो। एक वर्कर इंजर्ड हो गया है। तो वो लोग अपने हाउस से बोर हो गए थे, उन्होंने नया हाउस बिल्ड करा। वाओ, दिस इज अनदर। टायर्स भी हैं। ओह वाओ, ये मूवेबल हाउस है। नाइस। Wheels on the house go.
round and round. Mama, you please don't do anything to the house. अरे इस बच्चे को देखो, ये अपनी ग्रोसरी कर रहा है रात को। ये ग्रोसरी के लिए जा रहा है अपनी कार्ट लेके। Evo, can you bring some milk and yogurt for Masi? जाएगा? अब बोलेगा नहीं क्योंकि कैमरा ऑन हो गया ना। साक्षी, अच्छा साक्षी अंदर गई है। कैसे गाने प्रेफर करते हो? तू लाइफ दिखा अपने बच्चों को कैसे रखा हुआ हमने, देखो ये तो नेचुरल चीज दिखा। ये ले पकड़ फोन यहाँ से। तो इफ यू सी गाइस, ये रहा हमारा फोन जिसमें आप सामने देख पा रहे हो कि जेन सो रहा है, थोड़ा हिल भी रहा है, और मैं हर्ष साउंड लगा कर आई हूँ ऑलरेडी फोन पे। तो ये हमारे छोटे छोटे हैक्स हैं जिसमें कि क्योंकि मैं कैमरा भूल आई हूँ घर पे और जेन सो गया है, तो हमने फोन के कैमरास को ऑन करके वीडियो कॉल करके अपने आप को और भेज दिए हैं। बट वो भी यूज नहीं करते। तो ये सब हम बैठे हैं, ये वैभव, मानसी, मनु, पीके, साक्षी अंदर बच्चों के साथ खेल रही है क्योंकि हमने कहा सब बच्चे अंदर हो। श्रुति अपने व्यूअर्स को बता दें कैंपेन का एक और ट्रिप बुक हो गया। तो गाइस कैंपिंग का अभी भी मुझे पता चला एक और ट्रिप बुक हो गया। आई कांट से अभी वो कितना इम्प्लीमेंट होता है कितना नहीं, ये आपको अगले नेक्स्ट वीक में पता चलेगा। ओ पेमेंट भी हो गई है ब्रो, ट्रेलर की पेमेंट भी ले ले अभी आज। साक्षी सब बच्चे अंदर, बाहर मत आओ, चलो। आप भी छोटे बच्चे चलो अंदर बैठो। साक्षी आपकी चेयर पड़ी है यहाँ पे। अपनी चेयर लेके आओ फिर आओ। मनु चला तो दिखा दे यार सबको। एक बार कैमरा में देखना वो जेन को। जेन ठीक है, सो रहा है। और ये हमारा मनु करके दिखाएगा आपको हुला हुप। 1 2 3। मनु, मेरे व्यूअर्स को मैंने बोला था बहुत ट्रेंड है ये बंदा, प्रो है। इतना तो कर ही दिया। मनु हो ना साक्षी को पाएगा। देख ले, साक्षी का हो जाएगा। गाइस साक्षी बहुत ट्रेंड है, ये बिल्कुल प्रो है। ये आपको करके दिखाएगी हुला हुप आप कैसे करते हैं। साक्षी दिखा दे आज तू सबको। मैं भी ट्राई अब आपको वैभव करके दिखाएगा, सिखाएगा वो। वैभव सिखा दे सबको। वहाँ पे जितने भी बच्चे थे ना, जितने भी बच्चे थे, केवल डूइंग द सेम। और हम घर वापस आ गए, बच्चे दोनों सो गए हैं। तो मैं भी बस फाइनल मिल्क की प्रिपरेशंस करके और अब सोते हैं। तो आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ गाइज डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल वी द कपूर्स। बाय।